Action. Hello everyone, welcome to TISSU School Jaisi Fail. Today, myself Babli Singh confronting you going to take your business studies subject. So today basically I am going to give you an introduction of all the chapters contained of business study. So let's start students. Actually the subject business study is divided into two parts. It's part A and part B. So part A contained the 6th chapter which we have to study. First, nature and purpose of business. So basically in this chapter we have to study that what business is all about, what are the concept of business, how the business came into origin, right? So in number 2, chapter 2, it's a forms of business organization. In this chapter we will study that how many types of business organization are there, like private, public, sole proprietor, joint into family business and so on. We will study further when we come to chapter 2. So third chapter, in the third one, we will study that what public, private and global enterprise is. How the public company came into existence, how the partnership came into existence. We have to discuss each and every topics. Chapter 4 is business services. Students, you know that the business also provide various types of services like finance, like insurance. Okay, so in chapter 5 there is an emerging modes of business, means how the business adapt various modern technology. The 6th chapter contains the social responsibility of business and business ethics. We all know that the first aim of business is to earn profit, but besides it there is some responsibilities of business toward the different sections of the society. So basically all these chapters are there in part A. We will study that one. So there is part B which contains chapter 7, 8, 9 and 10. So in chapter 7 we will study that what are business finance, from where the business collect the funds, how they utilize this fund. And in chapter 8 we will study about small business, what assistance is provided by the government for this small business. In chapter 9 we will study internal trade, means how the business is going on within the domestic territory of a country. In chapter 10 we will study international business, that how the business is expanding, how the business is doing their trade within the country, even outside the country. So basically all these chapters, there are 10 chapters which we will study later in business study. So students, today I will start from chapter 1, that is nature and purpose of business. See, we will study nature and purpose of business. Actually this chapter is divided into two parts. In section 1, the history of trade and commerce, and we will study section 2, that is concept, nature and purpose of business. So let's start this topic first, that is concept, nature and purpose of business. First, before we study what business is all about, we have to study that what is human activity. बिजनेस क्या है, इसको समझने के लिए पहले हमको समझना पड़ेगा कि ह्यूमन एक्टिविटी होती क्या है. Actually, those activities which are performed by human being are known as human activities. रोजाना के समय में ह्यूमन बीइंग बहुत सारे एक्टिविटी करते हैं, either to earn money or for social satisfaction. हम लोग आए दिन कुछ ना कुछ काम करते रहते हैं. जो हम लोग काम करते हैं, जो whatever the activities is performed by human being is known as human activities. So human activities is further classified into economic and non-economic activities. Human activities दो पार्ट में है, एक economic और एक non-economic. So what economic activities is all about? See, those activities which are performed in order to earn money is known as economic activity. जो भी काम हम लोग पैसे कमाने के लिए करते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं economic activity, right? See, like we do work in some organization, and in front of you I am teaching you. This is also an example of economic activity because I am doing this to earn money. The doctor treats the patient to earn money. Likewise, all those activities that are performed to earn money is known as economic activity. So, students, economic activities is basically classified into three parts, that is business, profession and employment.
So we will study each and every topic in expanded form, right? So the next one is non-economic activity. What is non-economic activity? See, those activities which are performed not to earn money but for social for our satisfaction. बहुत सारा एक्टिविटीज होता है, हम लोग हमेशा कोई काम पैसे कमाने के लिए नहीं करते, बल्कि कुछ एक्टिविटी ऐसी भी होती है जो हम लोग अपने सेटिस्फैक्शन के लिए करते हैं, जैसे मंदिर में दान देना, जैसे भिखारी को आम देना, किसी गरीब का सपोर्ट करना. ऑल दीज एक्टिविटीज आर नोन एज नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी. So let's study, as the subject is business study, so you must know that what business is all about. This is a very important topic because if you don't know what business is all about, then how you will study the entire subject. So students, business क्या होती है, आज हम लोग उसको elaborate करेंगे. Business is actually an economic activity in which goods are sold or procured or produced or services are rendered on रेगुलर बेसिस विद अ व्यू टू अर्न मनी. बिजनेस एक ऐसी इकोनॉमिक एक्टिविटी है जिसमें हम लोग कोई गुड्स को प्रोड्यूस करते हैं या किसी और जगह से प्रोक्योर करते हैं और सर्विसेज रेंडर करते हैं ऑन अ रेगुलर बेसिस. ये हमेशा याद रखना कि बिजनेस में कोई भी काम जो होती है वो ओकेजनली नहीं होती है. जब हम लोग उसको रेगुलर बेसिस पे कोई काम करते हैं, क्या काम होती है, या तो हम लोग गुड्स का उत्पादन करेंगे या तो हम कहीं और से उसको मंगवाएंगे ताकि हम लोग उसको कस्टमर को सेल कर सके. और यही नहीं, बिजनेस में सिर्फ गुड्स का प्रोडक्शन और प्रोक्योरमेंट ही नहीं होती, बल्कि बहुत सारे बिजनेस इंटरप्राइज हैं विच डज नॉट प्रोड्यूस गुड्स बट रेंडर सर्विसेज. जैसे बैंकिंग सेक्टर आपको फाइनेंस प्रोवाइड करती है, जैसे इंश्योरेंस सेक्टर जो है वो आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है. लाइकवाइज बहुत सारे सर्विस सेंटर भी होते हैं जो सर्विस रेंडर करते हैं. सो स्टूडेंट्स, बिजनेस क्या है? तो बिजनेस एक ऐसी इकोनॉमिक एक्टिविटीज है जिसमें हम लोग गुड्स को प्रोड्यूस करते हैं. जस्ट रिकॉल व्हाट आई एम सेइंग, दैट प्रोड्यूस करते हैं. प्रोड्यूस मींस कि द ऑर्गेनाइजेशन प्रोड्यूसिंग द गुड्स बाय देमसेल्फ. हम लोग जब खुद प्रोड्यूस करते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं प्रोडक्शन. There are some organization that does not produce the goods by themselves. हम लोग बहुत सारी जगह पे देखे हैं कि गुड्स वो लोग खुद नहीं प्रोड्यूस करते, बल्कि कहीं और से वो रेडीमेड मंगवाते हैं ताकि वो बेच पाए. दैट इज नोन एज प्रोक्योरमेंट. तो या तो बिजनेस में हम लोग गुड्स प्रोड्यूस करते हैं, या तो प्रोक्योर करते हैं, या हम लोग सर्विस प्रोवाइड करते हैं. कैसे? ऑन अ रेगुलर बेसिस. किस लिए? टू अर्न मनी. ठीक है, रिस्क इज एन इंपॉर्टेंट फैक्टर ऑफ बिजनेस. सो बिजनेस में क्या क्या चीज बोले? प्रोडक्शन, प्रोक्योरमेंट, एक्सचेंज. राइट? किसका? गुड्स और सर्विसेज का. कैसे? रेगुलर बेसिस पे. किस लिए? टू अर्न मनी इन द फॉर्म ऑफ प्रॉफिट. सो प्रॉफिट इज द मेन एम ऑफ बिजनेस. Any organization whose main aim is not to earn profit is not considered as business. उसको हम लोग बिजनेस नहीं बोलेंगे. So बिजनेस ये है. अब आते हैं नंबर 2 पे, that is profession. What is profession? Profession is an economic activities that require special skills to be implemented to earn money in the form of fee. Profession एक ऐसा इकोनॉमिक एक्टिविटी है जिसमें आपके पास एक स्पेशल क्वालिटी होना चाहिए, एक स्पेशल स्किल होना चाहिए जो आप अपने ऑक्यूपेशन में उसको इंप्लीमेंट करते हैं ताकि आप पैसा कमा सके इन द फॉर्म ऑफ फी. जैसे डॉक्टर के पास एक ट्रीटमेंट पावर होता है, कैपेसिटी होता है कि वो पेशेंट का ट्रीटमेंट कर सकते हैं और वो ट्रीट करके उनको पैसा कमाने का ही मेन एम होता है. तो वो पैसा कमाते हैं इन द फॉर्म ऑफ फी. दैट इज सोशल सर्विस भी हो जाता है और पैसा कमाना भी हो जाता है. लाइकवाइज अ सेफ कुक इन द रेस्टोरेंट. वो क्या है? किस लिए किया जाता है? उनके पास कुकिंग स्किल है. दैट इज आल्सो नोन एज प्रोफेशन. सो नाउ द थर्ड वन इज एम्प्लॉयमेंट. एम्प्लॉयमेंट क्या है? तो एम्प्लॉयमेंट इज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी इन विच देयर आर टू पर्सन. राइट? रिकॉल इट. द फर्स्ट वन इज एम्प्लॉयर एंड द अदर वन इज एम्प्लॉयड. क्या है? एम्प्लॉयमेंट में दो जन होते हैं, एक एम्प्लॉयर एंड एक एम्प्लॉय. हु इज एम्प्लॉयर? एम्प्लॉयर इज द पर्सन हु प्रोवाइड द सर्विसेज एंड एम्प्लॉयज आर द पर्सन हु गेट द सर्विसेज. राइट? तो जब भी कोई ऑर्गेनाइजेशन में हम लोग काम करते हैं तो दो बंदा जरूर होता है, एक जो आपको सर्विस देता है और एक जो काम करने जाता है. तो एम्प्लॉयमेंट इज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी इन विच एन एम्प्लॉय वर्क अंडर द गाइडेंस एंड सुपरविजन ऑफ द
a businessman carries a business to earn profit. Profession में the professionals can render the services in order to earn money, which is known as fee. We never say कि हम लोग को कभी नहीं बोलते कि डॉक्टर एक सैलरी अर्न करे। उनको क्या बोलते हैं, डॉक्टर को क्या दिया जाता है, फी, क्योंकि प्रोफेशनल को कभी नहीं होता है सर्विस प्रोवाइड करना। एम्प्लॉयमेंट में एक एम्प्लॉइज को रिटर्न में क्या मिलता है, सैलरी और वेजेस, राइट। ये हुआ। अभी हम आज आप लोगों को बताएं कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती क्या है, बिजनेस क्या है, प्रोफेशन क्या है, एम्प्लॉयमेंट क्या है। आई थिंक स्टूडेंट कि आपको ये सारा समझ में आया होगा। नॉन इकोनॉमिक एक बार हम छोटा सा रिकॉल करवा देते हैं कि ह्यूमन एक्टिविटीज क्या है। तो वो सारा एक्टिविटी जो ह्यूमन बीइंग परफॉर्म करता है इन डेली बिजनेस लाइफ, डेली लाइफ इज नोन एज ह्यूमन एक्टिविटी। ये फर्दर क्लासिफाइड है टू पार्ट में, दैट इज इकोनॉमिक एंड द नॉन इकोनॉमिक। इकोनॉमिक में क्या है, बिजनेस, एम्प्लॉयमेंट, प्रोफेशन। एक थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है कि प्रोफेशन और एम्प्लॉयमेंट में क्या डिफरेंस है। सी, जब हम लोग जैसे एज एन टीचर, राइट, अगर हम अपना एक कोचिंग सेंटर खोलते हैं और हम उसको रन करते हैं तो देन इट इज कंसीडर्ड एज प्रोफेशन। बट व्हेन आई एम वर्किंग इन एन ऑर्गेनाइजेशन, इन अ स्कूल और इन एन इंस्टीट्यूट अंडर द गाइडेंस ऑफ सम पर्टिकुलर पर्सन, देन इट इज कंसीडर्ड एज एम्प्लॉयमेंट। जब हम लोग किसी के अंडर में काम करते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एम्प्लॉयमेंट बोलते हैं। जैसे एक डॉक्टर किसी हॉस्पिटल में अगर सर्विस प्रोवाइड कर रहा है तो इट इज कंसीडर्ड एज एम्प्लॉयमेंट। और अगर वही डॉक्टर एक क्लिनिक में वो अपना खुद का क्लिनिक स्टैब्लिश किए हैं तो उसको हम लोग बोलेंगे प्रोफेशन। दिस इज द डिफरेंस। नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या बताए थे कि जो हम लोग नॉट टू अर्न प्रॉफिट बट फॉर किस लिए किया जाता है, फॉर मेंटल सेटिस्फैक्शन, राइट, मेंटल सेटिस्फैक्शन, जिसमें हम लोग को संतुष्टि मिलती है वो काम करके, जिसमें पैसा कमाना में नहीं होता है, उसको हम लोग बोलते हैं नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज। So our next topic is the difference between business, profession and employment. Previously we have studied that what business is all about, what profession is all about and employment is all about. हम लोग क्या पढ़े, इससे पहले हम लोग ने पढ़ा कि बिजनेस क्या होती है, प्रोफेशन क्या होती है and employment क्या है। Now student, we will make a distinction between all these three. See, business commencement by the decision of entrepreneur. हम बिजनेस कैसे स्टार्ट होता है, तो बिजनेस एंटरप्रेन्योर के डिसीजन से स्टार्ट होता है। नाउ द क्वेश्चन अराइजेस कि एंटरप्रेन्योर कौन होते हैं, तो एंटरप्रेन्योर आर द पर्संस हु हैव द गट्स टू टेक द रिस्क। देखिए, सबके सारे जन के पास पैसा होता है, बट हम लोग क्या करते हैं कि जो इनसिक्योर है वो अपनी मनी को कहीं यूटिलाइज करने से वो हेजिटेट करते हैं कि मे इट हैपन दैट दे हैव टू सफर लॉस और दे हैव टू सफर रिस्क। सो everyone doesn't have guts to take the risk, so that अगर ऐसा होता, सारे जन के पास अगर हिम्मत होता कि वो एक रिस्क ले सके, अपने पैसा को कहीं यूटिलाइज कर सके, तो सारे आज बिजनेसमैन होते। बट क्यों बहुत लिमिटेड बिजनेसमैन है, क्योंकि ये गट्स, मनी सबके पास है बट वो गट्स नहीं है। तो एंटरप्रेन्योर आर द पर्सन हु हैव द गट्स टू टेक रिस्क एंड टू स्टार्ट द बिजनेस। सो बिजनेस कैसे स्टार्ट होती है, तो बिजनेस बेसिकली एंटरप्रेन्योर के डिसीजन से। आज मेरे को अगर ऐसा लगे कि कल को हमको कोई बिजनेस स्टार्ट करना है, एज पर माय विल, एज पर द विल ऑफ द एंटरप्रेन्योर, जब एंटरप्रेन्योर को लगे कि उसको बिजनेस स्टार्ट करना चाहिए, वो बिजनेस स्टार्ट कर सकता है। देयर इज नो रेस्ट्रिक्शन, और वी कैन से दैट अ लिटिल बिट ऑफ इंस्ट्रक्शन इज रेस्ट्रिक्शन इज देयर। इन प्रोफेशन a professional rendered their services after the completion of degree. See, एक डॉक्टर जब MBBS क्वालिफाई करते हैं, जब एक लॉयर LLB कंप्लीट करते हैं, तो जब वो उनको डिग्री मिल जाती है तभी वो अपना सर्विस रेंडर कर सकते हैं। एक डॉक्टर के पास हम लोग ट्रीटमेंट करवाने जाते हैं तो हम लोग पहले उनका सर्टिफिकेट देखते हैं कि क्या वो डॉक्टर जो है वो ऑथोराइज्ड है, इज ही पोजेस सम एक्स्ट्रा स्किल टू इम्प्लीमेंट, क्या उनके पास कोई डिग्री है, फेक है या सही है, ये हम लोग देखते हैं। तो हम लोग क्या देखें स्टूडेंट के प्रोफेशन जो है वो कब स्टार्ट होता है, कब एक प्रोफेशनल सर्विस देने के लिए। सी, आई एम अ टीचर आफ्टर कंप्लीटिंग माय बीएड, आफ्टर कंप्लीटिंग माय PG, after completing graduation and all sorts of education, then
attain the degree by passing the examination. So after the completion of degree, the professional render the services. Now come to employment. How the employment start? When we get the service agreement, when the person apply for certain post in an employment, and when the employer gives you a service agreement, then after signing the service agreement, you are considered as employee. जब हम लोग को ऑफर लेटर आता है और जब हम लोग उसको एक्सेप्टेंस देते हैं, जब एक सर्विस एग्रीमेंट साइन होता है, किसके बीच में? एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में। तो 2% बेसिकली आ गया इन एम्प्लॉयमेंट, हम पहले ही बताए थे आप लोगों को, एक एम्प्लॉयर और एक एम्प्लॉय। तो एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में एक पहले एम्प्लॉयर ऑफर लेटर देते हैं एम्प्लॉय को। इट डिपेंड्स ऑन द चॉइस ऑफ द एम्प्लॉय वेदर टू एक्सेप्ट और टू रिजेक्ट। अगर आपके पास कोई अपॉर्चुनिटी आता है तो हम लोग उसको ग्रैब नहीं करेंगे, पहले हम लोग उसको फिजिबिलिटी स्टडी करेंगे, वेदर द जॉब सूट्स टू मी, वेदर इट इज फिजिबल और कन्वीनियंट फॉर मी और नॉट। आफ्टर द सेटिस्फैक्शन, एम्प्लॉय जो है वो एक एग्रीमेंट साइन करते हैं एम्प्लॉयर के साथ, और जब वो एग्रीमेंट साइन हो जाती है दैट एम्प्लॉयमेंट कंटिन्यू। सो स्टूडेंट, बिजनेस क्या है? तो बिजनेस कैसे स्टार्ट होती है? एंटरप्रेन्योर के सोचने पे। प्रोफेशन कब स्टार्ट होता है? जब आपके पास डिग्री आ जाती है, आप जब एग्जाम पास कर जाओगे। एम्प्लॉयमेंट क्या होती है? जब आपका सर्विस एग्रीमेंट साइन होता है। देन नंबर 2, मिनिमम क्वालिफिकेशन। सो इन द सेकंड टॉपिक वी विल स्टडी कि क्या एक मिनिमम क्वालिफिकेशन होना मैंडेटरी है और नॉट। सो इन बिजनेस नो मिनिमम क्वालिफिकेशन इज रिक्वायर्ड। जो पढ़े लिखे नहीं है या जिनके पास बहुत लिटिल बिट ऑफ नॉलेज है, वो भी अपना शॉप देखो रन कर रहे हैं, तो बिजनेस के लिए कोई मिनिमम क्वालिफिकेशन का होना मैंडेटरी नहीं है। आप एज पर योर ओन स्किल आप किसी भी तरह का बिजनेस, जो वेंडर होते हैं, हॉकर्स, पेडलर्स, सब्जी बेचने वाले, उनके पास क्या नॉलेज होता है? उनके पास कोई क्वालिफिकेशन नहीं होता है, बट उनका अपना नॉलेज, एक्सपर्टाइज होने के कारण वो अपना बिजनेस चला रहे हैं। सो इन बिजनेस स्टूडेंट नो मिनिमम क्वालिफिकेशन इज रिक्वायर्ड। आपके पास अबंडेंट मात्रा में अबंडेंट बिजनेस है, आप अपने चॉइस के बिजनेस सिलेक्ट कर सकते हैं। बट इन प्रोफेशन देयर मस्ट बी अ प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन एंड ट्रेनिंग। जैसे एक टीचर के लिए बीएड करना और बहुत सारे स्कूल में ट्रेनिंग पीरियड में काम करने के बाद जब उनके बाद प्रोफेशनलिटी आ जाती है, तभी वो अपना सर्विसेज रेंडर करते हैं। एक डॉक्टर को पहले ऑपरेशन करने नहीं दिया जाता है। एक डॉक्टर हैज टू क्वालिफाई द एग्जाम फर्स्ट। आफ्टर कंप्लीटिंग द एग्जाम, कितने सारे डॉक्टर ऐसे होते हैं कि एग्जाम तो क्वालिफाई कर जाते हैं, बट ऑपरेशन का टाइम आता है तो वो फेल हो जाते हैं। सो ट्रेनिंग इज आल्सो नेसेसरी इन केस ऑफ प्रोफेशन। सो आफ्टर passing the examination, after having the certificate, after having the training, then only the professional is capable of rendering their services, right? So इसमें कोई मिनिमम क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए, बट प्रोफेशन में आपके पास प्रॉपर क्वालिफिकेशन, एक्सपर्टाइज और ट्रेनिंग का होना बहुत जरूरी है। सी एम्प्लॉयमेंट में क्वालिफिकेशन आपको कैसा चाहिए? तो इट डिपेंड्स ऑन नेचर ऑफ जॉब। सी one person can hold a number of qualities। एक जैसे हम लोग बहुत सारे नॉलेज लेके आए हैं, सब्जेक्ट का नॉलेज होना, अकाउंटिंग का नॉलेज होना, आपका कंप्यूटर नॉलेज है, बट जब हम लोग कोई एम्प्लॉयमेंट में साइन करते हैं एग्रीमेंट, तो वो डिपेंड करता है कि उनका रिक्वायरमेंट क्या है, सामने वाले आपसे क्या चाहते हैं। इफ दे आस्क मी टू टेक योर क्लासेस, दैट आई एम टेकिंग योर क्लासेस। सो ये एक पार्ट मेरा यूज हो रहा है, नॉट एवरी कॉर्नर ऑफ द नॉलेज। तो यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट में आपको किस तरह का क्वालिफिकेशन को यूटिलाइज करना है? जो नेचर ऑफ जॉब, जो एम्प्लॉयर आपसे करने को कहेगा, आप वही काम वहाँ पे इम्प्लीमेंट करोगे। तो वो डिपेंड करता है बेसिकली द चॉइस ऑफ एम्प्लॉयर। एम्प्लॉयर आपसे कौन सा क्वालिटी को हाईलाइट करने बोल रहा है, किस तरह का काम करवाना चाहता है, उस पर डिपेंड करता है। The third one is capital requirement। अब बच्चों कैपिटल क्या होता है? सी कोई भी काम करने से पहले हम लोग को कुछ तो पैसा का जरूरत पड़ता ही है, तो दैट इज कैपिटल। कैपिटल इज अ फंड रिक्वायर्ड टू स्टार्ट एनी एक्टिविटीज। सो बिजनेस में कैपिटल रिक्वायरमेंट है, बिकॉज इफ यू डोंट हैव कैपिटल देन हाउ विल यू प्रोड्यूस द गुड्स, हाउ विल यू प्रोक्योर द गुड्स, कैसे आप बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन एस्टैब्लिश करोगे, कैसे आप रॉ मटेरियल मंगाओगे, गुड्स को कैसे प्रोड्यूस करोगे। सो यू कैन नॉट परफॉर्म एनी एक्टिविटीज। सो इन बिजनेस देयर इज अ रिक्वायरमेंट ऑफ कैपिटल। आपको पूंजी का जरूरत पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे आओ, जब प्रोफेशन में
करवाते हैं। जैसे आप स्कूल में एडमिशन लिए हो टू ऑब्टेन सर्टेन सर्टिफिकेट, ताकि आप लोग अपना फ्यूचर करियर बना सको, तो उसमें आपको एक फिक्स्ड अमाउंट देना पड़ता है, दैट इज लिमिटेड कैपिटल। ये कैपिटल डिपेंड करता है कि उसका ऑर्गेनाइजेशन का फी क्या है। लेकिन यहाँ पे आपको ह्यूज मात्रा में, बहुत ज़्यादा मात्रा में कैपिटल का जरूरत पड़ेगा। इट डिपेंड्स ऑन द नेचर एंड साइज ऑफ बिजनेस। आप किस तरह का बिजनेस कर रहे हो, छोटा बिजनेस कर रहे हो, बड़े बिजनेस कर रहे हो, उस पर डिपेंड करता है। लेकिन यहाँ पे आपको एक लिमिटेड कैपिटल देना पड़ता है। अंडर एम्प्लॉयमेंट नो कैपिटल इज रिक्वायर्ड, क्योंकि कैपिटल किसके लिए जरूरत है? एम्प्लॉयर को कैपिटल लगाना है। एम्प्लॉय के लिए कोई कैपिटल रिक्वायरमेंट नहीं है। व्हेन वी जॉइन सर्टेन ऑर्गेनाइजेशन एज एन एम्प्लॉयमेंट, जब हम लोग कोई काम करते हैं किसी के अंडर में, तो हम लोग को कोई पैसा लगाना नहीं होता है। इवन वी गेट सम मनी इन रिटर्न फॉर द वर्क परफॉर्म बाय अस। जो भी हम लोग काम करते हैं उसके बदले में हम लोग को पैसा मिलता है इन द फॉर्म ऑफ सैलरी एंड वेजेस। सो द एम्प्लॉय need not have to contribute any sort of capital in employment। अच्छा बच्चों, समझ में आया कि बिजनेस में कैपिटल रिक्वायरमेंट जरूरी है। वो डिपेंड करता है कि बिजनेस आपका स्मॉल है, मीडियम है या लार्ज है। इसमें आपको लिमिटेड कैपिटल चाहिए और इसमें आपको कोई कैपिटल नहीं चाहिए। The next point is risk and uncertainty, right? See, business में काफी रिस्क होता है, because the person who take the risk have the possibility to earn प्रॉफिट। जिनके पास ये गट्स होता है कि वो रिस्क ले सकते हैं, कुछ नया अपॉर्चुनिटी ग्रैब कर सकते हैं, कुछ नया इनोवेशन कर सकते हैं, वही बंदे को आने वाले समय में प्रॉफिट मिलता है। तो हम लोग बिजनेस में हम लोग क्या देखते हैं कि फ्यूचर्स आर अनसर्टेन, इट कैन नॉट बी प्रेडिक्टेड। फ्यूचर में क्या होने वाला है, वेदर द बिजनेसमैन विल अर्न प्रॉफिट और नॉट। कोई बिजनेस जब स्टैब्लिश करते हैं तो कोई नहीं बंदा नहीं जानता है कि आने वाले समय में उनको प्रॉफिट होगा या उनको लॉस का सामना करना पड़ सकेगा। So business में students there is a huge amount of risk। अगर आप जितना रिस्क लोगे, नो रिस्क नो प्रॉफिट। अगर आप रिस्क लोगे तो आपको प्रॉफिट मिलेगा, अदरवाइज नॉर्मल लेमैन की तरह, आम आदमी के जैसा जीवन आपका जाएगा। सो बिजनेस में देयर इज अ रिस्क एंड अनसर्टेनिटी। प्रोफेशन, देखिए प्रोफेशन में क्या होता है कि लिटिल रिस्क। अगर if I know that I have the capability to do certain courses, then only I will take admission in that। अगर हमको पता है, अगर किसी डॉक्टर को पता है कि उनमें डॉक्टर बनने का क्षमता है, कैपेबिलिटी है, तभी तो वो बंदा MBBS करने को निकलेगा। तो बहुत लिटिल चांस होता है कि आपका रिस्क है, क्योंकि आपको अपने आप पे कॉन्फिडेंस होता है कि आप वो क्वालिफाई कर लोगे। और जब आप क्वालिफाई कर लोगे तो आपके पास वो डिग्री आ जाएगा जिससे आपके पास वो अपना एक्सपर्टाइज वो आप सामने वाले को प्रोवाइड कर सकोगे और मनी इन द फॉर्म ऑफ फी अर्न कर सकोगे। सो इसमें बहुत लिटिल रिस्क होता है और एम्प्लॉयमेंट में कोई रिस्क नहीं होता है, क्योंकि एम्प्लॉयमेंट में व्हाटएवर द रिस्क इज टेकन बाय द एम्प्लॉयर, नॉट बाय द एम्प्लॉय। जहाँ पे हम लोग काम करने जाते हैं एम्प्लॉयमेंट के रूप में, तो हम लोग को कोई रिस्क नहीं उठाना पड़ता है। व्हाटएवर द लॉस इफ हैपेंस और इनकर्स, अगर कोई लॉस हो भी जाता है तो द एम्प्लॉयर हैव टू सफर। Employee need not have to suffer, even they get some money in return in the form of salary or wages. The next one is transfer of interest is possible or not. See, अगर कोई business है तो क्या वो अपना interest transfer कर सकता है? Means if I am running a certain business and if I want to hand over it to some my relative, my father, mother or whoever I like, अगर हम बिजनेस चला रहे हैं, मेरा बिजनेस काफी अच्छा चल रहा है और हम चाहते हैं कि मेरा बिजनेस हम किसी और बंदे को ट्रांसफर कर दें, तो क्या ये पॉसिबल है? तो यस स्टूडेंट, इट इज पॉसिबल इन केस ऑफ बिजनेस। हम लोग इजीली एक एस्टैब्लिश बिजनेस को किसी और को सेल कर सकते हैं या अपने रिलेटिव को या किसी भी जन को ट्रांसफर कर सकते हैं। बट इन प्रोफेशन इट्स नॉट पॉसिबल। अगर हम डॉक्टरी का पढ़ाई किए या इफ आई एम कैपेबल ऑफ टीचिंग, इफ आई पास द एग्जामिनेशन, देन ये क्या है, ये आपका पर्सनलाइज्ड एक्टिविटी होता है। इट डिपेंड्स ऑन द स्किल ऑफ द ह्यूमन बीइंग। नो टू ह्यूमन बीइंग्स आर अलाइक। दो बंदा कभी एक जैसा नहीं हो सकता है। मेरे पास जो क्वालिटी होगा हो सकता है सामने वाले के पास ना हो, या सामने वाले के पास कुछ एक पर्टिकुलर क्वालिटी होगा जो मेरे पास नहीं हो। तो यहाँ पे एक प्रोफेशन खुद एग्जाम क्लियर करते हैं, खुद वो ट्रेनिंग लेते हैं और उनके पास वो एक्सपर्टाइज होता है जो सामने वाले को वो प्रोवाइड कर सकते हैं। सो अगर कोई इंसान मान लीजिए कि
डॉक्टर का सर्टिफिकेट लिए, एग्जाम दिए, तो वो अपना वो सर्टिफिकेट अगर बाय चांस अगर वो सर्टिफिकेट किसी को हैंडओवर भी कर देते, तो क्या वो जो एक्सपर्टाइज है, जो स्किल है, जो एक डॉक्टर को बिलोंग करता है, क्या वो स्किल को ट्रांसफर हो सकता है? नहीं, ये पॉसिबल नहीं है प्रोफेशन में। और एम्प्लॉयमेंट में भी नॉट पॉसिबल। इफ आई एम गेटिंग सम जॉब अकॉर्डिंग टू माय ओन कैपेबिलिटी, then I cannot transfer my job to someone else because the person standing in front of me will not perform the task as I can do। क्योंकि हम जो अगर मान लो कि कोई एम्प्लॉयर किसी एम्प्लॉय को सिलेक्ट करता है, तो वो स्पेसिफाइड उसके क्वालिटी के बेसिस पे उसको सिलेक्ट करता है। अगर हम मेरे पास जो क्वालिटी है, एज आई अर्लियर सेड कि मेरे पास जो क्वालिटी है, हो सकता है कि उस बंदे में ना हो, तो हम लोग एम्प्लॉयमेंट में जब भी कोई इंसान को जब जॉब मिलता है, तो वो उसके ओन स्किल पे डिपेंड करता है और वो ट्रांसफरेबल नहीं। नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट पॉइंट इज वेदर टू अर्न what business is performed to earn what। So in business the businessman perform the activity with a view to earn profit। मैंने जैसे आपको बताया कि कोई भी बिजनेसमैन कोई एक्टिविटीज अगर बिजनेस एक्टिविटी करते हैं, तो वो किस लिए करते हैं? नॉट फॉर मेंटल सेटिस्फैक्शन, किसी का वेलफेयर करने के लिए नहीं, बल्कि प्रॉफिट कमाने के लिए। सो प्रॉफिट इज द मेन एम ऑफ बिजनेस। अगर कोई बंदा प्रॉफिट कमाने के लिए अगर कोई एक्टिविटी परफॉर्म नहीं कर रही है, तो उसको हम लोग कभी भी बिजनेस नहीं बोलेंगे। द नेक्स्ट वन इज टू प्रोवाइड सर्विसेज। प्रोफेशन में क्या होता है कि प्रोफेशन में प्रोफेशनल लोग बेसिकली वो कोई भी अगर एक्टिविटी कर रहे हैं, तो नॉट टू अर्न प्रॉफिट। अगर प्रॉफिट कमाना होता है, तो जैसा मैंने आपको बताया कि एक डॉक्टर कभी नहीं चाहता कि उनका पेशेंट जो है वो ठीक हो जाए, क्योंकि वो चाहेंगे कि वो खराब ही रहे, वो अनहेल्दी रहे, ताकि वो बार बार उनके पास ट्रीटमेंट के लिए आए और उनको प्रॉफिट मिले, पैसा कमाए। बट प्रोफेशनल लोग का सोचना प्रॉफिट कमाना नहीं होता है, बल्कि टू प्रोवाइड सर्विसेज। एक प्रोफेशनल जो भी सर्विसेज, जो भी एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं, वो प्रॉफिट कमाने के लिए नहीं, बल्कि किसी को सर्विस प्रोवाइड करते हैं, किसी के वेलफेयर के लिए, और उसके बदले में वो कुछ मनी अर्न करते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं फी। अंडर एम्प्लॉयमेंट में एक एम्प्लॉइज का मेन एम क्या होता है कि टू अर्न इनकम। एक एम्प्लॉयमेंट में जब हम लोग कोई जॉब लेते हैं, तो हम लोग का मेन एम क्या होता है कि एक हम लोग को इनकम हो, एक इनफ्लो ऑफ कैश होता रहे, रेगुलर इनफ्लो ऑफ कैश होता रहे। किस रूप में? सैलरी और वेजेस के। एक वर्कर जो होते हैं, जो लोअर ग्रेड को बिलोंग करते हैं, वो मजदूर को जब मजदूरी दिया जाता है, दैट इज नोन एज वेजेस। और जो सीनियर लेवल के होते हैं, या आपके जो जिसमें आपको बेसिकली कुछ नॉलेज का जरूरत होता है, उसमें हम लोग जो अर्न करते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं सैलरी। सो हम लोग बच्चे जाने कि क्या है कि बिजनेस का मेन एम होता है टू अर्न प्रॉफिट। इसमें प्रोफेशन में मेन एम होता है कि हम सामने वाले को सर्विस प्रोवाइड करें। कैसे सर्विस प्रोवाइड करेंगे? तो जो मेरे में एक पर्टिकुलर क्वालिटी है, हम चाहेंगे कि हम उस क्वालिटी का बेनिफिट सामने वाले तक को पहुंचाएं। और एम्प्लॉयमेंट में क्या होता है कि इनकम कमाना ही मेन एम होता है। द नेक्स्ट पॉइंट इज कोड ऑफ कंडक्ट। कोड ऑफ कंडक्ट का मतलब क्या होता है बच्चों? कोड ऑफ कंडक्ट का बेसिकली मतलब होता है द वे ऑफ बिहेवियर, द रूल्स एंड रेगुलेशन यू हैव टू फॉलो और नॉट टू फॉलो। कोड ऑफ कंडक्ट का मतलब होता है कि हम लोग का बिहेविंग नेचर क्या होना चाहिए, क्या एक पर्टिकुलर वे ऑफ बिहेविंग है क्या, और उसमें कोई रूल्स एंड रेगुलेशन है क्या, कोई डिसिप्लिन है जो आपको मैंडेटरी है आपको फॉलो करने के लिए। सो स्टूडेंट, बिजनेस में कोई प्रिस्क्राइब कोड ऑफ कंडक्ट नहीं होता। इट डिपेंड्स ऑन द नीड ऑफ द बिजनेसमैन हाउ टू बिहेव विद द कस्टमर। एक बिजनेसमैन चाहे तो रूडली बिहेव करे, एक बिजनेसमैन चाहे तो अच्छे से बिहेव करे, बट या वी हैव एन एक्सपेक्टेशन कि एक बिजनेसमैन जो है वो बहुत अच्छे से ट्रीट करे। एंड दिस इज द रीजन व्हाई सी हम लोग देखते हैं क्या कि मार्केट में बहुत सारे बिजनेसमैन हैं हु आर सेलिंग द होमोजेनियस प्रोडक्ट। The same product are available in different shop, but still we approaches one particular shop. Why? क्यों हम लोग एक ही दुकान से बार बार वो सामान लेने जाते हैं, जबकि वो सामान हर शॉप में अवेलेबल है? It depends on the nature, on the behavior of that particular person. But student, ये एक कस्टमर का एक्सपेक्टेशन है कि वो बंदा जो सामने वाला बंदा हमसे अच्छा ट्रीटमेंट करे, बट देयर इज नो प्रिस्क्राइब कोड ऑफ कंडक्ट। एक बिजनेसमैन के लिए हम लोग फोर्सफुली
हम लोग एक बिजनेसमैन से जबरदस्ती नहीं बोल सकते कि आप अच्छे से बिहेव करो। आपका एक टाइम फिक्स होना चाहिए। एक बिजनेसमैन को मन करे तो वो जब चाहे बिजनेस अपना ओपन करे, जब मन करे वो अपना क्लोज कर सकता है। डिपेंड्स ऑन द वील ऑफ द बिजनेसमैन। इन प्रोफेशन देयर इज अ कोड ऑफ कंडक्ट। देखिए, जब कोई एक प्रोफेशनल, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन सिविलाइज्ड एंड अनसिविलाइज्ड? हम लोग क्यों बोलते हैं कि ये सिविलाइज्ड है, ये अनसिविलाइज्ड है? सिविलाइज्ड मीन्स व्हाट? कि इफ यू आर बिहेविंग एज पर द नॉर्म्स ऑफ द सोसाइटी वेयर वी रिसाइड। अगर हम लोग जो सोसाइटी में रहते हैं वो सारा नियम अगर हम लोग फॉलो करते, अपने आप में वो लाते जो हम लोग चाइल्डहुड से सीखते आ रहे हैं, तो हम लोग बोलते हैं सिविलाइज्ड है। उसका वे ऑफ बिहेवियर जो है वो एक्सेप्टेड है बाय द सोसाइटी। सी, तो यहाँ पे एक प्रोफेशनल जब कोई एक इंस्टीट्यूट से जब वो कोई स्पेशलाइज्ड नॉलेज एक्वायर करके आता है तो हर जन का एक्सपेक्टेशन होता है कि उनका बिहेवियर एक अच्छा होना चाहिए। क्यों? क्योंकि दे एक्वायर्ड नॉलेज फ्रॉम अ स्पेशलाइज्ड इंस्टीट्यूट। और वो इंस्टीट्यूट का एक स्पेशलिटी होता है कि वो अपने बंदे में जो एक पर्टिकुलर स्किल तो देते ही हैं, साथ में वो वे ऑफ बिहेवियर भी देते हैं कि उनको कैसे फॉलो करना चाहिए। एक डॉक्टर से हम लोग हमेशा एक्सपेक्टेशन रखते हैं कि वो काम हो, वो इसमें पेशेंस हो। एक टीचर से भी हम लोग एक्सपेक्टेशन रखते हैं कि वो बच्चे को ज़्यादा ना हाइपर हो, ना डांटे, और वो काम हो, जब स्टूडेंट को जरूरत पड़े वो उनके सामने प्रेजेंट हो। तो ये सब जो कोड ऑफ बिहेवियर है, ये जो नियम का फॉलो करना, एक टीचर को पंक्चुअल होना चाहिए, हार्ड वर्किंग होना चाहिए, टाइम भी उनको आना चाहिए, क्योंकि जब वो खुद में परफेक्शन नहीं होगा वो सामने वाले को कैसे गाइड करेंगे। तो एक प्रोफेशनल लोग से हम लोग हमेशा एक स्पेशलाइज्ड बिहेवियर एक्सपेक्ट करते हैं कि उनमें बिहेवियर उनका अच्छा होना चाहिए। एम्प्लॉयमेंट में व्हाट इज द रूल्स एंड रेगुलेशन? क्या वहाँ पे क्या उनको फॉलो करना है, कैसे बिहेव करना है? बिहेव मीन्स व्हाट? आप सब तरह से देख सकते हो। आपका टाइम ऑफ अराइवल क्या है, आपका टाइम ऑफ डिपार्चर क्या है, आपको कैसे बिहेव करना है, आपको कौन सा रूल्स रेगुलेशन फॉलो करना है। तो यहाँ पे क्या होता है कि टर्म्स एंड कंडीशन लिखा रहता है। जब हम लोग जॉब एग्रीमेंट साइन करते हैं तो हम लोग को बहुत सारा नॉर्म्स वहाँ का बताया जाता है कि वहाँ का रूल्स एंड रेगुलेशन क्या है, एंड द एम्प्लॉय हैव टू फॉलो दैट रूल्स एंड रेगुलेशन व्हिच आर सेट बाय द एम्प्लॉयर। So this is student the differentiation between a business profession and employment. The next point is nature of work. See, business में किस तरह का काम किया जाता है, that is student production, procurement और exchange of goods and services. मैंने क्या बताई थी कि बिजनेस में हम लोग क्या करते हैं, या तो कोई गुड्स को हम लोग खुद प्रोड्यूस करते हैं, या हम लोग कहीं और से उसको मंगवाते हैं, दैट इज नोन एज प्रोक्योरमेंट, या हम लोग कोई सर्विसेज को एक्सचेंज करते हैं। मींस द पर्सन प्रोवाइड सर्विसेज टू द पर्सन कन्फ्रंटिंग हिम एंड इन रिटर्न दे गेट मनी इन द फॉर्म ऑफ प्रॉफिट। बिजनेस में हम लोग क्या करते हैं, बेसिकली प्रोडक्शन, प्रोक्योरमेंट और एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। प्रोफेशन में क्या किया जाता है, तो प्रोफेशन में किस तरह का काम किया जाता है, तो एक पर्सनलाइज्ड सर्विसेज और स्पेशलाइज्ड नेचर। स्पेशलाइज्ड नेचर मींस व्हाट? आप में एक स्पेशल क्वालिटी होना चाहिए, एक स्पेशलाइजेशन होना चाहिए जो आप अपने ऑक्यूपेशन में उसको इंप्लीमेंट करेंगे ताकि आपको मनी मिल सके इन द फॉर्म ऑफ फी। सी, पर्सनलाइज्ड का मतलब क्या होता है? सी, एक आर्टिस्ट जो है वो जो भी उनको नॉलेज एक्वायर करना है, सारे आर्टिस्ट एक ही ऑर्गेनाइजेशन से में हैपन कि एक ही ऑर्गेनाइजेशन से सारे जितने भी आर्टिस्ट हैं वो नॉलेज एक्वायर करते हैं, बट फिर भी कोई एक्टर ज़्यादा फेमस हो जाते हैं, कोई एक्टर का फिल्म नहीं चलता है। वो डिपेंड्स ऑन द पर्सनलाइज्ड एक्टिविटी। सारे जन हम लोग पढ़ के आते हैं एक ही जगह से, बट आपको कोई पर्टिकुलर टीचर अच्छे लगते हैं, कोई नहीं लगते, तो इट डिपेंड्स ऑन द पर्सनलाइज्ड एक्टिविटी दैट हाउ दैट पर्टिकुलर टीचर इज इम्पार्टिंग यू द नॉलेज, राइट। सो यहाँ पे प्रोफेशन में एक पर्सनलाइज्ड होता है, पर्सनलाइज्ड सर्विसेज होता है जो एक स्पेशल नेचर का होता है, जो एक सामने वाला बंदा में एक स्पेशल क्वालिटी होता है जो उस बंदे को बाकी सबसे डिफरेंशिएट करते हैं, और वो पर्टिकुलर स्किल जब अपने जॉब में लगाते हैं, ऑक्यूपेशन में लगाते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं प्रोफेशन। एम्प्लॉयमेंट में किस तरह का काम किया जाता है, तो एम्प्लॉयमेंट में परफॉर्मिंग वर्क एज पर असाइन्ड बाय द एम्प्लॉयर। इवन इट हैपेंस कि एम्प्लॉय को बहुत सारा काम आता हो, बट इफ द एम्प्लॉयर इज नॉट आस्किंग द एम्प्लॉय टू परफॉर्म दैट पर्टिकुलर
work, then why the employee will perform? अगर सामने वाला बंदा आपसे वो काम करने को बोल ही नहीं रहा है तो आप क्यों अपना वो काम करके दिखाओगे? आप वही काम करोगे ना कि जिसके लिए आपका ज्वाइनिंग हुआ है। तो एम्प्लॉयमेंट में बेसिकली आपको वो वर्क परफॉर्म करना पड़ता है जो आपको एम्प्लॉयर करने को बोलता है। The next one is reward, which is very important. हम लोग सारे जब कोई काम करते हैं तो there is a motto. हम लोग एक्सपेक्टेशन होता है कि हम लोग जो काम कर रहे हैं उसके बदले में हमें क्या मिल रहा है। So business में the businessman earn profit in return of having the risk. जो वो रिस्क बेयर करते हैं, जो वो रिस्क लेते हैं, उसके बदले में उनको रिवार्ड के रूप में क्या मिलता है? प्रॉफिट मिलती है। प्रोफेशन में एक प्रोफेशनल जब अपना एक पर्सनलाइज स्किल को जब वो इम्प्लीमेंट करते हैं, वो सर्विस प्रोवाइड करते हैं, तो इन रिटर्न दे एक्सपेक्ट सम मनी। मनी तो जरूरी है क्योंकि एज आई ऑलरेडी डिस्कस दैट बिजनेस, प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट कम्स अंडर विच? कौन सी एक्टिविटी के अंदर आते हैं? इकोनॉमिक एक्टिविटीज। और इकोनॉमिक एक्टिविटी क्यों किया जाता है? टू अर्न मनी। सो प्रोफेशनल लोग मनी कम अर्न करने के लिए ही एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं, बट दैट मनी इज कंसीडर्ड एज फी फॉर दिस। एम्प्लॉयमेंट में एक एम्प्लॉय जब कोई काम करते हैं तो वो भी उनका भी तो कुछ एक्सपेक्टेशन होगा, तो उनको बदले में क्या मिलता है? सैलरी और वेज। सो स्टूडेंट, टुडे आई एम गिविंग अ कंक्लूजन दैट what we have studied in our first lecture. We have studied the section 2 of chapter 1, nature and purpose of business, कि human activity basically क्या होती है हम लोगों ने पढ़ा, इकोनॉमिक एक्टिविटी और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी के बारे में पढ़ा। इकोनॉमिक एक्टिविटी 3 टाइप्स के होते हैं, बिजनेस, प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट, ये हमने पढ़ा। In the next lecture, we will continue from non-economic activity. So, I hope my lecture is going to be fruitful to you. And listen, student. Actually, this is a pandemic. It is uncertain, as I have already discussed that the future is uncertain. No one can predict the future. No one knows कि अभी आपका जो स्कूल ओपन हुई है, no one knows कि आने वाले समय में क्या होगी। स्कूल कंटिन्यू होगा या इट मे हैपन कि उन्हें क्लोज करना होगा आप लोग की सेफ्टी के लिए। सो स्टूडेंट, आई थिंक द ऑनलाइन क्लास इज क्वाइट फ्रूटफुल फॉर यू। सो टू अवेल दिस बेनिफिट, यू हैव टू बी रेगुलर, यू हैव टू कंटिन्यूअसली फॉलो मी थ्रू टिश्यू। सो हरी अप, जॉइन टिश्यू। थैंक यू।